दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल स्टूडियो को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं कूल टेक वीडियोस सबसे पहले। हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। हम आज करने वाले एक पीसी बिल्ड अंडर 35,000 रुपीज़। तो गाइस पहले हम देख लेते हैं अपने पार्ट्स को एक बार। हमारे पास प्रोसेसर में Ryzen 5 3400G VS450 कॉर्सेर की पावर सप्लाई है और कॉर्सेर वेंजेंस DDR4 8GB रैम है हमारे पास 3000 MHz WD ग्रीन की M.2 स्लॉट की 240GB SSD एंड हमारे पास मदरबोर्ड में है B450M MSI की तरफ से आने वाला Pro VDH Plus वर्जन और कीबोर्ड हमारे पास डेल का है जो अराउंड 400 रुपये का है। एंटिक की तरफ से आने वाला NX 100 का हमारे पास कैबिनेट है जो कि RGB लाइटिंग वाला है, तो बहुत कूल लगता है देखने में। तो वैसे अब चलिए अपना बिल्ड स्टार्ट करते हैं। पहले हम इस कैबिनेट को अनबॉक्स कर लेते हैं। सामने से RGB लाइटिंग, ऊपर थोड़ी USB स्लॉट्स हैं और साइड में ग्लास पैनल लगा है। इस पीछे हमें एक एक्सटर्नल फैन मिलता है और यहाँ नीचे पावर सप्लाई यूनिट का। गाइस ये जो प्रोसेसर हमारा है Zen Plus आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। इस पर लिखा हुआ है Ryzen 5 3100G विथ Radeon Vega 11 ग्राफिक्स, 4 कोर 8 थ्रेड का ये प्रोसेसर है। तो गाइस जल्दी से अपना मदरबोर्ड अनबॉक्स कर लेते हैं। ये AMD रेडी आता है गाइस, तो आपको बायोस अपडेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको जल्दी से हम बाहर निकाल के रख लेते हैं। तो इसको जिस तरीके का दिखता है हमारा मदरबोर्ड 4 रैम के स्लॉट के साथ। अब बारी है गाइस प्रोसेसर को इंस्टॉल करने की, तो हम प्रोसेसर को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो गाइस आपको साइड में रखा हुआ मिलता है प्रोसेसर इटसेल्फ। इस पर लिखा हुआ है Ryzen 5 3100G और ये कूलर है गाइस, स्टॉक कूलर जो हमें बॉक्स के अंदर ही मिलता है। गाइस अब जब इसको खोले तो ध्यान से रखना गाइस इसको, और मेक श्योर कि आप नीचे का पार्ट को टच नहीं करें, क्योंकि मैंने टच कर दिया था तो थर्मल पेस्ट जो है थोड़ा मेरे हाथ पे लग गया था। तो गाइस अब प्रोसेसर को ओपन कर लेते हैं। मेक श्योर आप इसको साइड से पकड़ें ताकि नीचे का पार्ट कुछ जो है इसका डैमेज ना हो। इसे जो एरो का साइन बना हुआ है इस प्रोसेसर के ऊपर, इसको मदरबोर्ड के एरो से अलाइन कर लीजिए और फिर मेक श्योर कि आप लॉक को जो है क्लोज करके प्रोसेसर सिक्योर कर लें। अब बारी है गाइस हमारा कूलर इंस्टॉल करने की। तो गाइस इस कूलर को कुछ इस तरीके से अलाइन कर दीजिए और मेक श्योर आप पहले डायगोनल वाले स्क्रूज टाइट करें ताकि अच्छी तरह से फिट हो जाए। अब बारी है रैम को इंस्टॉल करने की। स्लॉट के पास जो लॉक्स है उन्हें आप पहले ओपन कर लीजिए, फिर उसके बाद रैम फिट करिए। फिट करने के बाद आपको एक क्लिक की आवाज़ आएगी, उसके मतलब है कि रैम अच्छी तरह फिट हो गया है। अब गाइस अपनी SSD लगा लेते हैं और जो पैकेट के अंदर हमें जो स्क्रू मिलता है उसी के साथ हम इसे टाइट कर लेंगे। अब जो हमारा केबल है फ़ैन का उसको इस तरीके से मोड़ लीजिए ताकि जब फ़ैन चले तो ये बीच में अड़े ना, और CPU फ़ैन का जो स्लॉट है उसमें लगा दें मदरबोर्ड पे। अब ओपन कर लेते हैं अपना पावर सप्लाई यूनिट जो कि कॉर्सेर का VS450 है। इसको स्क्रू से टाइट कर लेते हैं। गाइस मेक श्योर जहाँ से आप बिल्ड करें वहीं से आप केबल मैनेजमेंट करवाएं, क्योंकि अगर आप पहली बार बिल्ड करें तो आपके लिए इजी रहेगा। मदरबोर्ड के जो स्क्रूज वो पैकेट में ही आते हैं, तो आप उसी के साथ फिट कर लीजिए कैबिनेट के अंदर। ये पीछे जिप टाई से केबल को सिक्योर कर रहे हैं। बंद कर दिया कैबिनेट और थंब स्क्रू से टाइट कर दिया। अब ये हमें बस चेक करवा रहे हैं। मेक श्योर आप शॉप में ही चेक कर लें ताकि कोई पार्ट अगर ख़राब हो तो पता लग जाए। और गाइस जो बायोस हम जब खोलेंगे उसमें आपके जो पार्ट्स इंस्टॉल्ड हैं वो रैम वगैरह सब लिस्ट हो जाएगी। यहाँ देख सकते हैं 240GB SSD है, 8GB रैम है और मदरबोर्ड का जो नाम है वो भी लिखा हुआ है यहाँ पे, और हमारा प्रोसेसर लिखा हुआ है यहाँ पे। तो गाइस मैं घर पहुँच गया। अब जल्दी से इसको ऑन करते हैं और देखिए गाइस कितना कूल इफेक्ट देता है ये RGB लाइटिंग। काफ़ी कूल इफेक्ट देता है ये। इसमें अलग अलग डिज़ाइन है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ अभी।
और गाइस मैंने अपना हेडफोन और गेमिंग माउस जो कनेक्ट कर लिया है। गाइस साइड में जो ग्लास पैनल है उसके अंदर से जब अंदर पार्ट दिखते हैं वो काफ़ी कूल इफेक्ट देता है। और अगर आप फ्यूचर में RGB रैम या फिर कूलर्स लगाए RGB वाले तो साइड से दिखेंगे और काफ़ी अच्छा लगेगा वो। तो गाइस अब इसको जल्दी से बूट करते हैं। तो गाइस अराउंड 10 to 11 सेकेंड्स में बहुत जल्दी से बूट हो जाता है और काफ़ी अच्छा, मतलब मेरे हिसाब से 35,000 रुपीज़ में काफ़ी अच्छा PC बिल्ड है ये। और आपको सारे प्रोडक्ट्स के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और प्राइस के साथ में। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो मेक श्योर सब्सक्राइब करें। और इसके ऊपर अगर आप इस PC में कोई गेम प्ले देखना है तो मेक श्योर अपने चैनल पे लाइव स्ट्रीम देखें, जो मैं करता हूँ ऑलमोस्ट एवरी डे। और मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा वीडियो, और लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं आपसे मिलता हूँ एक और अगली वीडियो में। टिल देन गुड बाय।